लोग चाहे हमारी इस बात को माने या ना माने मिर्जा, पर साला जिस लड़की की जेब में पैसा नहीं होता ना, ऐसे बेटों को, अपने ही घर वालों को इस बात का भरोसा देना पड़ता है कि मैं आप ही के घर का बेटा हूं, मैं कोई पराया नहीं हूं।